ग्राम पंचायत है। अभी वीडियो नहीं ले। ये चिराखरा ग्राम पंचायत है। ये आप सबके करीब आवाज देते तमाम तनी जोर से। चिराखरा बस्ती डूबा हुआ है। इस बस्ती में करीब 100 से 200 घर का आसपास पानी में डूबा हुआ है। आप जो ये घर देख रहे हैं, मैं कैमरामैन से कहूँगा हेमंत जी से थोड़ा ये कैमरा को नज़दीक करके इस घर के दिखावें। इसमें एक बूढ़ी जो 60 बरस की थी, वो हर सामान को एक एक करके बेचारी बूढ़ी घर से बाहर निकाला है। और आज पानी बढ़ते ही जा रहे हैं। हो सकता है इस तरह से अगर पानी बढ़ता रहा तो वो नदी जो है बांध जो सरकार ने बांधा है वो टूट सकता है। बकरी वाला देख रहे हैं आप, घर डूबने के कारण हर इंसान बकरी को कंधा पे उठा कर पार कर रहा है। मैं कैमरामैन से कहूंगा कि उधर भी थोड़ा कैमरा को दिखाया जाए। माल जाल एकदम पानी में डूब रहा है। माननीय विधायक जी आज आए हुए थे। उन्होंने बोला है कि कल से आप लोगों को जुगाड़ कर दिया जाएगा। एक नाव का जो नाव में लेंच लगा हुआ होगा, और उस लेंच में ये देख लीजिए, देख रहे हैं लेटिंग करने के लिए जा रहे हैं। हमारे मिठाई वाले हैं, इनका भी घर में पानी घुसने वाला है। इस तरह से माल जाल का काफी परेशानी है। देख लीजिए, सामान निकालने के लिए जा रहे हैं और इनका सामान सारा डूब चुका है। माल जाल परेशान है, घास भूसा सब कुछ नहीं मिल रहा है। तो मैं आपदा प्रबंधक पदाधिकारी से आग्रह करेंगे कि हमारे चिराखरा पंचायत में राहत शिविर की जुगाड़ किया जाए। देख लीजिए, हमारे नदी में पानी में घुसकर इस घर में आप क्या कर रहे हैं? कितने दिन से इस घर में रहते हैं? 2-4 साल से रहते हैं। तो आपने इस समय इसका सामान कहाँ उठा के ले गया? सब सुखल में ले गए। तनिक जगह है रखने वाले। अच्छा, वही जगह पर रखा हुआ है। तो आपका सामान सुरक्षित पहुंच गया ना घर? हाँ, पहुंचा, भिंजा उंजा है सब कुछ। अच्छा, पन्नी उन्नी से झाँक के रखिए, सरकार का योजना आ रहा है, उसमें आपको सब कुछ दिया जाएगा। मैं कैमरामैन से कहूँगा कि आप पूर्वी टोला चला जाए।